अकेलापन अब उतना ज्यादा बुरा नहीं लगता। अकेलापन अब उतना ज्यादा बुरा नहीं लगता। किसी की बात का बुरा लगे तो बुरा नहीं लगता। खुद से बातें करना, खुद को खुद समझाना, आ रहा है मुझको खुद के साथ में वक्त बिताना। खुद को खुल के चाहने की अलग सी शिद्दत हो रही है। खुद को जब से जान रही हूँ खुद से मोहब्बत हो रही है। कुछ लोगों का कहना है कि मैं अब खुश दिखने लगी हूँ। यकीन नहीं होता तो मुझे मैं अच्छी लगने लगी। कि हो ना जाए प्यार तुमसे मुझे।